इंक्यूबेटर में जब आप अंडा फर्स्ट डे रखोगे तो ऊपर जो रेड कलर का टेम्परेचर है वो चेक कर लीजिए। 37.5 से लेके वो 37.8 तक होना चाहिए। नमी आप खुद भी चेक कर सकते हैं, बस कप में थोड़ा पानी नीचे रखना होगा। ये मेरा फ़र्स्ट टाइम एक्सपीरियंस भले हो, लेकिन मैं बहुत ही अच्छे से कोशिश कर रहा हूँ इस चीज़ को करने। उम्मीद करता हूँ आपको आगे भी आइडिया मैं दे सकूँ।